किधर भैया? अंदर कहाँ जा रहे दोनों? वो अजय बेटे से मिलना है बेटा। अबे ऐसा है, अजय बेटा क्या होता है बे? सर बोल सर, अजय सर। देखो तुम हमको जानते नहीं हो इसलिए ऐसी बात कर रहे हो। अब अजय सर ना हमको माँ की तरह प्यार करते हैं, इज्जत देते हैं। कहा है ना हमारी बेटी आईएएस बन गई है तो हम उनको मिठाई देने आए हैं। तुम जैसे गरीब लोग आईएएस के सपने देखते तो ठीक है, अब आईएएस बन भी गई ये बताओगे तुम्हें? अबे शक्ल देखी, हुलिया देखा अपना? आईएएस ना सूट बूट पहन के गाड़ी में चलते हैं, ऐसे भिखमंगियों की तरह नहीं। और क्या बोल रही है बेटा? अबे सर कितने अमीर है, कितने ऊंचे पद पे बैठे, तुझे पता भी है? ऐसा है ना अभी ज्वाइन नहीं की है, अभी सिर्फ परीक्षा पास की है, इसीलिए हम लोग ऐसे हैं। आप एक बार बात करो ना अजय सर से, हमको पता है वो बुला लेंगे हम लोगों को। यकीन नहीं होता है ना तो आप उन्हें फोन मिला लीजिए। एक काम करिए, आप मत मिलाइए, हम उन्हें फोन करते हैं। माँ फोन करिए। हाँ ठीक करिए। हेलो अजय बेटा, वो हम तुम्हारे घर के बाहर खड़े थे पर एक गार्ड अंदर आने नहीं दे रहा है, एक बार इससे बात करना। हाँ ये लो बात करो। हेलो जी सर। अच्छा अच्छा ठीक है सर। सॉरी वो आपको गलत बोला, आप जा सकते हैं। चल बेटी चलिए। नमस्ते आंटी जी, कैसे हो? जीते रहो बेटा, हम एकदम ठीक हैं। ये लो मिठाई खाओ। कंचन ना आईएएस का परीक्षा पास कर गई है। क्या बात कर रहे हो आप, सच में? हाँ बेटा, ये सब इसकी मेहनत थी और तुम्हारी मदद की वजह से आज कंचन आईएएस बन गई। अरे ये तो बड़ी खुशी की बात है आपकी बेटी। ऐसा नहीं था ना हमारे पास, हम तो बस पढ़ा रहे थे कि ऐसे ही पास कर जाएगी तो शादी ब्याह कर देंगे। पर बहुत बहुत शुक्रिया बेटा, तुमने बहुत मदद की और हमको माँ की तरह इज्जत दिया। तुम्हारी वजह से, सिर्फ तुम्हारी वजह से आज हमारी बेटी पढ़ लिख कर कामयाब बन पाई है। देखिए जब आप मेरे पास आई थी पैसे मांगने के लिए। साहब मैंने सारा काम कर दिया है, अब मैं चलती हूँ। ठीक है आंटी। एक मिनट, क्या हुआ आंटी, आप कुछ परेशान लग रहे हो, कुछ हुआ है क्या? साहब वो थोड़ी आपसे मदद चाहिए थी। क्या हो गया आंटी? परसों ही तो आपकी सैलरी दी है मैंने। साहब वो तनख्वाह तो आपने दे दी थी पर मुझे 1 लाख रुपए की जरूरत है। 1 लाख रुपए? आंटी आप क्या करेंगे 1 लाख रुपए? बेटा क्या तेरी जिंदगी दुखों से भरी हुई है? तो घबराना मत, मैं सब ठीक कर दूंगा, लेकिन उसके लिए तुझे मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और अगर तेरी रगों में एक सच्चे हिंदू का खून बहता है तो कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख कर जाना। उसकी जिंदगी सफल हो जाए। साहब मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आप मेरी मदद कर दीजिए। हम आपकी 1 लाख की रकम चुका देंगे साहब, हम अपनी तनख्वाह में से ना हर महीने पैसा कटवा देंगे, पर अभी आप हमारी मदद कर दीजिए साहब। आप 2 मिनट रुकिए। और ये 20,000 रुपए और भी रख लिया। तो आपने मुझे बताया था कि जो आपके पति है वो हमेशा शराब पीते हैं और अपना आपका ध्यान रखते हैं, ना आपकी बेटी का। और फिर आपने बोला कि मेरी बेटी का शौक भी है और सपना भी आईएएस बनने का। के पास मदद मांगने भी गए थे लेकिन उन्होंने हमारी मदद नहीं करी, बल्कि प्रॉपर्टी से ही बेदखल कर दिया हमें। और उन्होंने ये कहा